Assalamu alaikum, Dr. Samia. It's a pleasure to have you here on platform of PIDE. Given that you're a public health specialist, I think your views on COVID would be extremely instrumental for not just us to understanding the problem, but also the policymakers. So my first question to you is, can you explain to us what is the transmission mechanism of COVID and how much dangerous it is to Pakistan, and what could be the best policy for Pakistan to counter this? Maria, we have found out from experience from China and other places that this virus is a variant of the SARS virus, which has already been experienced in many countries. So, बहुत ज़्यादा detail उसकी virology की detail में जाने की ज़रूरत नहीं है. दो एक चीज़ें इस virus के मुतालिक जो है वो हमारे लिए pertinent है public health specialist के लिए. एक तो ये है कि ये virus की जो growth है वो exponential growth है, and which means that it actually the number of infected people are expected to double every 5 to 6 days. New York में तो ये भी पता चला कि तीन लोगों को आप लोग economist आपको बेहतर पता है कि एक है वो numbers double होने शुरू हो जाते हैं तो it very quickly. एक ये बात है. दूसरी ये बात इस वायरस के मुतालिक है कि it is very sensitive to detergents. तो अगर आप cleanliness, personal hygiene और cleanliness practice करें, जैसे हाथ धोना साबुन से और surfaces साफ रखनी, अपने कपड़े साफ रखने, तो ये वायरस जो है वो मर जाता है. और तीसरी बात इसकी ये है कि होता है, इसकी रिसर्च में अब तक ये पता चला है कि ये जरा रिलेटिवली बड़े ड्रॉपलेट्स होते हैं, सो इसलिए ये जमीन पे गिर जाते हैं और हवा में नहीं रहते. तो इसलिए जब ये सेग्रीगेशन करते हैं तो ये कहते हैं कि भाई आप जरा एक दूसरे से दूर रहें. आज ही सुबह रिसर्च पता चली है, मैं अभी एक्चुअली सुबह ही पढ़ रही थी, इंडियन कोई है रिसर्चर, उन्होंने ये कहा है कि ये जो ख्याल था ना कि ये वायरस गर्मी में टेम्परेचर राइज होंगे तो ये मरना शुरू हो जाते हैं, तो उनका ये ख्याल है कि इसमें थोड़ा बहुत ट्रूथ है, बिकॉज विच इज़ वाई इट लुक्स लाइक दैट इट इज़ नॉट प्रोपगेटिंग वेरी शार्पली एंड वेरी फिरोशियसली इन कंट्रीज लाइक इंडिया एंड पाकिस्तान. सो इट इज़ क्वाइट पॉसिबल दैट वी माइट सी a little bit of a decrease of this. Magar ye abhi speculative itna nahi hai, maine aaj hi padha hai, so you know we are looking for more information on that. So ye to ye virus ke mutalliq ho gaya. Dusra jo sawal tha aapka, the second part of it was ki kya karna chahiye. Dekhiye ye jis tarah ki iski virus do cheeze hoti hain, ek to virus ka nature aapko samajhne ki zarurat hai, dusra ye hai ki jo guidelines hoti hain वायरल डिजीज़ और कम्युनिकेबल डिजीज़ की, वो जनरल साइंटिफिक गाइडलाइंस होती हैं जो कि सब मुल्कों पे अप्लाई करती हैं, जो उन्होंने कहा है कि भाई प्रिवेंशन होनी चाहिए और डिटेक्शन होनी चाहिए और ट्रीटमेंट होनी चाहिए. ये जनरल गाइडलाइंस हैं, ये करने की ज़रूरत है, मगर ये किस तरह करनी है, किस तरह किस तरीके से करनी है, दैट इज़ वेरी वेरी कंट्री स्पेसिफिक. और उसके लिए आपको अपने मुल्क की जो कंस्ट्रेंट्स और चैलेंजेस हैं, administrative challenges, fiscal challenges, human resource challenges, your population mindset challenges, wo apne liye dimag mein rakh ke aapko wo tarika kar nikalna hota hai. So I think that is very important, ke unified vision of what needs to be done and then a unified strategy banane ki zarurat hai. Ye jo ad hoc hota hai na ke acha ab hum ye karte hain, acha hum wo karte hain, acha ab hum isko ye to theek nahi hua wo karte hain, that kind of a thing is not very helpful and not very useful. So ye baat dusre aapke second part ka ye jawab hai ki ek larger vision clarity ki objective kya hai, and the objective is to prevent the disease, to detect the disease and to treat the disease. Magar uske liye, given your constraints and challenges in the country, you need to have a country specific strategy. So my second question to you would be ki country specific strategy banane ke liye what role do you think ye expert would have in NDMA, and do you think enough experts are being seen in this strategizing within Pakistan? Jahan chakkar ye hai ki
Pakistan, no, let me answer the immediate question that you have, that no. From what I have seen over the past 4 weeks, I am not encouraged. In fact, I have been very distressed over all these weeks to see ke jo policy makers hain wo iske upar focus nahi kar rahe. Dekhiye, hamara jo first information aani shuru hui thi about this epidemic, which at that time had not even been called a pandemic, was in vain back in January. Aur jo prime minister unhone apni ye jo press conference thi usme kaha kisi sahafi ke sawal ke jawab mein ke hum to tab se meetings kar rahe hain aur hum tab se mil rahe hain aur hum tab se discussions kar rahe hain. I don't doubt ke wo zarur kar rahe honge tab se mil rahe honge aur wo kar rahe honge, magar jo pehli unki strategy ban ke samne aayi hai jo national coronavirus प्लान है वो 12 मार्च की है. सो सिक्स वीक्स एंड इवन दैट स्ट्रेटजी इज बेसिकली नो स्ट्रेटजी. यू कैन लुक एट इट, एनीबडी कैन, इट इज ऑन द वेब. इट इज नो स्ट्रेटजी, इट इज बेसिकली द गवर्नमेंट इज आर्टिकुलेटिंग इट्स ऑब्जेक्टिव्स, विच आर वेरी नाइस ऑब्जेक्टिव्स, कि भाई हम ये वबा फैलने से बचाना चाहते हैं अपने मुल्क को. And a collection of the standard operating procedures from CDC and WHO. There is no strategy. और जो एंड और अब तक भी आई एम सर्टनली नॉट क्लियर, पीपल लाइक अस आर नॉट क्लियर कि हु इज एक्चुअली इन चार्ज. जो नेशनल ये है डिजास्टर मैनेजमेंट एजेंसी, वो लीड एजेंसी है. लीड एजेंसी मींस व्हाट? सो माय अंडरस्टैंडिंग इज कि डिजास्टर मैनेजमेंट एजेंसी का काम है कि प्लान को इम्प्लीमेंट करना. भाई दे आर वेरी गुड एट कैरिंग आउट द ऑपरेशंस ऑफ व्हाटएवर नीड्स टू बी डन. दैट एजेंसी इज हेडेड बाय अ मिलिट्री जनरल एंड our military generals are very smart. जो भी कोई चीज operationally करनी होती है तो वो बड़ी जल्दी करना शुरू हो जाते हैं और बड़े अच्छे तरीके से करते हैं, बड़े organized तरीके के साथ करते हैं. उनके ऐसे contacts हैं nationally और internationally के जो बहुत सी चीजें करवा सकते हैं. My question is who is making the plan? Who is making the policy? जो ये आपकी आपकी जो इनकी national plan है उसके ऊपर मोर लगी हुई है जो आपकी health ministry है. सो हेल्थ मिनिस्ट्री की मोहर लगी है तो इसका मतलब है कि हेल्थ मिनिस्ट्री में सम पर्सन इज इन चार्ज. सो दैट इज वेरी डिस्ट्रेसिंग कि कोई कोई एक क्लैरिटी ऑफ ऑफ कमांड एंड पर्सन इन चार्ज नहीं है और कोई एक क्लियर स्ट्रेटजी नहीं है. स्ट्रेटजी में आपको पता है, सबको पता है कि भाई अगर ये करेंगे तो ऐसे होगा, ऐसे ना हुआ और इसमें ये खराबी हो गई तो फिर इसको ऐसे मिटिगेट करना है, ये हो गया तो ये, वो सब चीज पहले लेड आउट होती है. बिकॉज Doing these things requires human resource. ठीक है ना, हर जगह पे आपको human resource चाहिए. You need people who are trained and who are, you know, standing with you. तो वो अगर आप बाद में scramble करेंगे कि अच्छा अब हम इसका अरेंज करते हैं, अच्छा अब हम फला उस चीज का अरेंज करते हैं, तो that is not a good way and that is not a very reassuring way to go about things. दूसरा ये है कि अब मैं इसका background थोड़ा सा ये कह दूं कि देखें पाकिस्तान में ट्रेडिशनली ह्यूमन रिसोर्स और जो हेल्थ सिस्टम में ह्यूमन रिसोर्स इज नॉट रियली द स्ट्रॉन्गेस्ट इन द वर्ल्ड, स्पेशली पब्लिक हेल्थ में. तो हमारा अब हम पब्लिक हेल्थ की तरफ थोड़ा सा सोचने लगे हैं कि वो करना चाहिए और हमें पब्लिक हेल्थ में करना चाहिए, मगर ना. और जो स्पेशलिस्ट डॉक्टर हैं, मोस्ट ऑफ द पॉलिसी मेकर्स आर स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स. स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स बड़े अच्छे हैं, हमें उनकी बड़ी सख्त जरूरत है, दे आर वेरी प्रेशियस रिसोर्स. But you know, somebody who's been a specialist doctor for 30 years, वो उनको आप public health की चीजों में लाके लगाना शुरू कर देंगे तो वो अपने काम से भी जाएंगे और वो डॉक्टर बेचारे खुद कहते हैं कि भाई हमारी तो स्पेशलिटी ये है, हमारी तो स्पेशलिटी ये है. ठीक है, सो जो जो रिसोर्स आपके पास है भी उसको भी आप ठीक से इस्तेमाल नहीं कर रहे. ठीक है, सो आई थिंक दैट इज दोज आर टू थिंग्स दैट आर वेरी इंपॉर्टेंट टू कीप इन माइंड. Ma'am, I'll be cutting off in 3 minutes and then we'll be taking another start in another round of video. So my next question to you is ke as an expert, aap national or sub-national level pe aapke zehen mein kya strategy hai jo Pakistan ke liye honi chahiye? Jaan, mera to ye khayal hai and I might be wrong about it and though not entirely. बिकॉज मैंने काफ़ी मेरा एक्सपीरियंस है इतने सालों का, अमेरिका में भी हमने इस तरह की चीज़ों पे काम किया हुआ. वो ये है कि एक लेवल के ऊपर दिस रिस्पॉन्सिबिलिटी रेस्ट विद द फेडरल गवर्नमेंट.
एक क्योंकि फेडरल गवर्नमेंट के पास बहुत सारे ऐसे इदारे होते हैं जिसमें वो डॉक्टर्स की और नर्सेज की और पैरामेडिकल स्टाफ की और एक्सरे स्टाफ की और इन लोगों की रेगुलेशंस को चेंज कर सकते हैं, वेवर दे सकते हैं आसानी बनाने के लिए इम्प्लीमेंटर्स के लिए. ये अथॉरिटी जो है वो प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स की नहीं होती. सो आई थिंक दैट द रिस्पॉन्सिबिलिटी रेस्ट विद द फेडरल गवर्नमेंट. फेडरल गवर्नमेंट की लेवल के ऊपर एक वन पर्सन शुड बी इन चार्ज ऑफ दिस, वन टेक्निकल पर्सन हु शुड, जिसको मैं कहती हूँ यू नो द पर्सन जिसको आमतौर पर कहते हैं जार और जारीना ऑफ दिस थिंग. और उस शख्स के पास एक पैनल ऑफ एक्सपर्ट्स होने चाहिए जिसमें इन्फेक्शियस डिजीज एक्सपर्ट्स, जिसमें इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी आईटी मैनेजमेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम के एक्सपर्ट्स होने चाहिए, जिसमें एपिडेमियोलॉजिस्ट होने चाहिए, जिसमें वायरोलॉजिस्ट होने चाहिए, जिसमें लैब पर्सन होने चाहिए, जिसमें गवर्नमेंट के ब्यूरोक्रेट्स होने चाहिए हु आर गुड एट गवर्नेंस एंड एडमिनिस्ट्रेटिव थिंग्स, वो लोग होने चाहिए. दिस ग्रुप शुड बी मेकिंग द स्ट्रेटजी. दे शुड present different options. और इसमें of course provincial governments के लोग senior लोग जो हैं वो involved होने चाहिए क्योंकि implementation जो है वो provincial governments ने करनी है. और ये group जो है ना, this group should be presenting different options and different scenarios to the prime minister and the prime minister's team of people जिनको prime minister designate करते हैं, so that वो government के लोग जो हैं वो फिर उन options को choose कर सकें. ये जो और इस वक्त जो है वो कंफ्यूजन इतनी मची हुई है. कल मैं देख रही थी एंड somebody was telling me कि ऑन द वन हैंड जो फेडरल गवर्नमेंट की स्पोक्स पर्सन उन्होंने कहा है कि नहीं, लोगों को जो लोग इन्फेक्टेड हैं उनको उनको घरों में आइसोलेट नहीं होना चाहिए, उनको अस्पतालों में आना चाहिए. एंड देन 15 मिनट्स लेटर जो पंजाब की मिनिस्टर हैं हेल्थ की, उन्होंने आके कहा नहीं नहीं हम पॉलिसी बना रहे हैं कि लोगों को घरों में रहना चाहिए. और फिर समवेयर अलोंग द लाइन समबडी सेड के जो मुनसिल आई हैं, आई थिंक ही इज एन MNA और एन MPA, आई फॉरगेट, वो कोई पॉलिटिकल पर्सन है, उन्होंने भी आके कहा कि लोगों को घरों में रहना चाहिए, घरों से नहीं रहना चाहिए. आई मीन दिस काइंड ऑफ अ थिंग इज नॉट हेल्पफुल फॉर द पब्लिक एट ऑल. देयर नीड्स टू बी क्लियर मैसेज एंड क्लियर इंफॉर्मेशन गिवन from one entity and one source. इस वक्त ये है कि जिसका दिल चाहता है वो आके कहता है कि टेस्टिंग होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए, दूसरा आके कहता है कि अस्पताल होने चाहिए नहीं होने चाहिए, वैक्सीन वेंटिलेटर्स होने चाहिए नहीं होने चाहिए. This is causing a lot of confusion. There needs to be one entity that gives clear cut vetted message to the public. Thank you. ठीक.